अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और आज मैं आपको बताऊंगा ये एक्सट्रीम अल्ट्रा का जो लिक्विड है इसको कैसे एसी में डालते हैं। ये लीकेज को बंद करने के लिए होता है। तो सबसे पहले हमने जो 1/4 की एलकी है, जो हमारी डिस्चार्ज लाइन है, उसकी एलकी को बंद कर देना है। एसी रनिंग कंडीशन में होना चाहिए। उसकी एलकी को हमने बंद कर दिया और अब हम इस एक्सट्रीम अल्ट्रा का जो लिक्विड है इसको एसी के अंदर डाल देंगे। पंप डाउन करके डालना पड़ता है ये, ताकि ये पूरी गैस के साथ शामिल हो जाए। अब हमने लिक्विड पूरा एसी के अंदर इंस्टॉल कर दिया। अब दोबारा वापस हम जो 1/4 की हमारी एलकी है उसको हम खोल देंगे, ताकि ये पूरी गैस के साथ शामिल हो जाए और यूनिट में कहीं भी लीकेज है 3 mm तक की लीकेज को ये बंद करता है। बहुत बेहतरीन चीज़ है। आपका एसी जब लाइनिंग कमज़ोर हो जाती है तो उसको लीकेज को बंद करने के लिए बहुत बेहतरीन चीज़ है। और बाज़ औक़ात ऐसी जगह पर यूनिट लगा होता है कि जिसको आप उतार नहीं सकते, तो उस कंडीशन में भी ये बहुत फ़ायदेमंद है। अब हम इसको रिमूव कर लेंगे और इसको रिमूव करने के बाद हम दूसरा एक और लिक्विड डालेंगे जो अल्ट्रा ड्राई का लिक्विड है। ये भी बहुत फ़ायदेमंद है दोस्तों। तो ये अभी मैंने अल्ट्रा ड्राई लिक्विड भी लगा दिया है एसी के पास। और सबसे पहले हम अपनी लीड अटैच करेंगे और लीड हमने अटैच कर दी है एसी के साथ अपनी, और इसके साथ एक छोटा सा पाइप है, ये भी अटैच कर दिया है। अब हम इसके साथ ये लिक्विड डालेंगे। ये एसी के अंदर जितना भी मॉइस्चर और जो कार्बन और जो ऑयल लाइनों के अंदर यू बैंड के अंदर जमा हो जाता है, ऑयल कंप्रेसर से निकल के पुराना हो जाता है जब कंप्रेसर, तो उसमें से ऑयल निकलता है। तो उस ऑयल को ये लिक्विड पूरा खींच के वापस कंप्रेसर में ले जाता है और उससे ये फ़ायदा होता है हमें कि हमारा एसी जो है उसकी परफॉर्मेंस अच्छी हो जाती है और एसी की कूलिंग परफेक्ट हो जाती है, जैसे नया एसी कूलिंग करता है। ये लिक्विड इतनी आसानी से मार्केट में अवेलेबल नहीं है, लेकिन किसी दोस्त को, किसी भाई को चाहिए हो तो मेरे पास ये है, मौजूद है। कॉन्टैक्ट नंबर मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप मुझसे रब्ता करके ये लिक्विड ले सकते हैं। तो दोस्तों ये मैंने अब एसी के अंदर इस लिक्विड को डाल दिया है। तो अब पूरा इंजेक्ट नहीं हुआ अभी तक ये, इसको थोड़ा सा और पुश करने से ये पूरा इंजेक्ट हो जाएगा। और ये इसकी एक पूरी किट आती है, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। पूरी इसकी एक किट आती है जो कि एसी की पूरी ट्रीटमेंट होती है। जो एसी पुराने हो जाते हैं, कूलिंग अच्छी नहीं करते, बार बार लीकेज होती है, हेड प्रेशर बढ़ाते हैं, उन एसियों के लिए ये बनी है। ये ओरिजिनल अमेरिकन किट है। ये किट जो है वो स्टेप बाय स्टेप आपने ये सारे इंजेक्शन एसी में डालने होते हैं। तो उससे ये जितने भी मसले मसाइल आपके आते हैं हेड प्रेशर बढ़ाने के और कम कूलिंग के, कंप्रेसर की ट्रिपिंग के और ऑयल चढ़ जाने के, ये जितने मसले मसाइल हैं ये सब हल हो जाएंगे। तो ये किट थोड़ी महंगी है दोस्तों, लेकिन ये है कि इससे बहुत फ़ायदा है। मैंने ये तकरीबन 15 एसियों में डाली है ये किट पूरी, तो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस आई है, बहुत अच्छा रिज़ल्ट आया इसका। तो अब मैं अपना ये जो अल्ट्रा ड्राई वाला लिक्विड है इसको मैं रिमूव कर लेता हूँ और अब मैं आपको किट दिखाता हूँ। ये दोस्तों ये किट है, इसमें 4 इंजेक्शन होते हैं, स्टेप 1, स्टेप 2, स्टेप 3 और स्टेप 4। किसी भी दोस्त या भाई को चाहिए हो तो मेरे से रब्ता कर सकता है, नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और मज़ीद मालूमात के लिए भी आप पूछ सकते हैं। थैंक यू। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दें चैनल।